एक बही एने भविष्यवाणी करते जड़े विदेशी लेखक। बहीर ना एंड ऑफ डेज। यार लेखक होती सिल्विया ब्राउन। एंड ऑफ डेज पुस्तकर 312 नंबर पृष्ठार कोरोना संपर्क में लेखा रही। पुस्तक में लेखा रही 2020 मसीहा बेलू एक जटिल रोग सारा विश्व को व्यापिब, श्वासतंत्र और फुस्फुस को आक्रांत कर लिखा जाइए। तेज बर्तमान चीन वुहान सहर आरंभ होता कोरोना भूताणु जेपरी विश्वर विभिन्न देश को व्यापी, एपरी स्थित पुस्तक